अबे कहाँ रह गया था? अबे बाबा को बुलाने गया था, अकेले आया है। बाबा बोले तुम चलो हम पहुंच रहे हैं। बाबा बोल रहे भाई। ओ बाबा ओ भाई देखा बाबा, खांसी है भाई। ऐसे ही सबको परेशान करता खांसी रहता से है, आँख कभी में इसके रहा। ऊपर कभी उसके ऊपर। इसका खांसी किसी तरह से ठीक कर दीजिए। बाबा लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? और अभी तो रुको। वाह, जादू कुछ बना अरे खतरनाक लोग हैं। ताबीज बना अब बस लिया, खाली एक बार ये ताबीज इसके गले में बांध दो, गले में फिर बांध दो। देखो खांसी का। अबे उधर उधर उधर। देखा बाबा, कितना खतरनाक खांसी है। इसको ताबीज पहना दीजिए किसी तरह से बाबा। चलो भाई देखो अपने चलो क्या। भाई, देखते हैं। ओ भाई बाबा बाबा ओ भाई बाबा लेके भाग गया।